लोग देख सकते हो ये फ्लिपकार्ट से खरीदा हुआ एक पार्सल है। चलिए इसको देखते हैं ओपन करके कैसे होता है इसका अंदर का प्रोडक्ट। पैकेज बहुत ही बुरा क्वालिटी का है, ये प्लास्टिक का अंदर दिया है। चलिए इसको देखते हैं ओपन करके। तो काट कर लिया मैंने, देख सकते हो पैकेज के अंदर और कुछ नहीं है। ये बिल देख सकते हो, देख सकते हो 255 रुपीज़ इसका MRP में खरीदा हूँ मैं। यहाँ पे देख सकते हो MI 2-in-1 1 मीटर USB टाइप C केबल विथ माइक्रो USB केबल। ये है मेन बॉक्स, देख सकते हो MI का। यहाँ पे देख सकते हो मेंशन किया हुआ माइक्रो USB 2 टाइप C MI 2-in-1 USB केबल। यहाँ पे देख सकते हो ये चार्जिंग केबल क्विक चार्ज सपोर्ट करता है। 100 सेमी लॉन्ग केबल, फास्ट डाटा ट्रांसफर भी करता है ये। यहाँ पे MI 2-in-1 केबल लिखा है। पीछे साइड देख सकते हो यहाँ पे बहुत कुछ मेंशन किया हुआ है, आप लोग पॉज करके भी पढ़ सकते हो। इसका ओरिजिनल MRP देख सकते हो 399 रुपीज़। यहाँ पे मॉडल नंबर भी मेंशन है इस प्रोडक्ट का। ये देख सकते हो मेड इन चाइना का है ये। चलिए इसको देखते हैं काट करके। यहाँ पे देख सकते हो ये काट करने के लिए दिया है। मैंने काट कर लिया, ओपन करके देखते हैं। ये मेन केबल देख सकते हो, पैकेज के अंदर और कुछ नहीं है। ये है मेन केबल, देख सकते हो। ये टाइप C देख सकते हो, और ये देख सकते हो केबल का क्वालिटी नॉर्मल क्वालिटी का है। ये ब्रेडेड नहीं है, नॉर्मल सा केबल है ये। यहाँ पे देख सकते हो 2-in-1 का मतलब क्या है। यहाँ पे बहुत टाइट है ये देख सकते हो। ये है माइक्रो USB पोर्ट और ये है टाइप C पोर्ट। ये है कन्वर्टर, माइक्रो USB से टाइप C में कन्वर्ट करने के लिए। ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर आएंगे दूसरे वीडियो के साथ। टिल देन बाय।